बेसन का हलवा वो भी मक्खन की तरह बिना किसी गांठ के, क्योंकि हम बनाने जा रहे हैं रक्षाबंधन को और भी स्पेशल। बेसन को देसी घी में तब तक भूनेंगे जब तक वो दानेदार हो जाए। उसके बाद उसमें बैचेस में गर्म दूध डालेंगे धीरे धीरे करके और स्पैचुला से उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको फिर भी डर लग रहा है कि गांठें पड़ जाएंगी तो कढ़ाई को फ्लेम से नीचे उतार के विस्कर की हेल्प से उसको अच्छे से मिक्स कर ले। सबसे आखिर में डालेंगे चीनी और इलायची पाउडर। चीनी भी अपना पानी छोड़ेगी और हलवा बिल्कुल मक्खन की तरह बन जाएगा। सबसे आखिर में डालेंगे गार्निश करने के लिए ड्राई फ्रूट। तो ये हो गया हमारा टेस्टी सा बेसन का हलवा बनके तैयार।